find the roots of the equation x square plus 7x plus 10 equal to 0 तो हमें root बताने हैं तो x square के साथ 1 है multiply करेंगे तो 10 तो ऐसे 2 numbers लेने multiply करने पर 10 आई, plus करने पर 7x आई x square हमें पता है 5 to 10 तो 7x को 5x plus 2x लिख सकते हैं plus 10 equal to 0 देख लिए 5 to 10 होता है और 5 और 2 को यहाँ पी plus करेंगे तो 7x आजेगा इन दोनों में x common आ रहे है तो इधर बचेगा x plus 5 इन दोनों में 2 common आ जाएगा तो अंदर बचेगा x plus 5 equal to 0 क्योंकि वापस multiply करेंगे 2x plus 5 2 जाट आना जाएगा इधर करेंगे x square plus 5x आ जाएगा x plus 5 हमेशा दोनों तरफ ये वाला same होना चाहिए तो x plus 5 दोनों तरफ common ले लेंगे और अंदर क्या बचेगा x plus 2 equal to 0 तो यहां से x की value क्या जाएगी x plus 5 equal to 0 और x plus 2 equal to 0 put करेंगे तो x की value आगे अपने पास minus 5 और x equal to minus 2 तो इसके 0 हो गए तो इससरद के से आसानी से find कर लेंगे